भरे दरबार में सहीस ने साफ बता दिया कि मुझे यह अमर फल पिंगला ने दिया है, तो राजा भरतरी के दिल पर छुरी सी चल गई। राजा पागल सा हो गया, क्योंकि वह पिंगला से बहुत प्यार करता था। राजा की आंखों में से आंसू छलक आए, अपनी छाती पीटने लगा कि हाय, मैंने इस विश्वासघातनी छलिया औरत के बहकावे में आकर लक्ष्मण सरीखे अपने भाई को जल्लादों को सौंप दिया। तो घर जाता है और अपनी पत्नी पिंगला से पूछता है कि प्रिय, जो मैंने अमर फल तुझे दिया था वह कहाँ है? अब तो पिंगला नीचे को गर्दन करके आंख झुका लेती है, राजा के पैरों में गिर जाती है। क्या कहती है? सब तरिया ते झूठी आंख मिलावण जोगी को न्या, ए बोलू भर तारी तेरे ते बतलावण जोगी को न्या, सब तरिया ते झूठी आंख मिलावण जोगी को न्या हो, सब तरिया ते झूठी आंख की मारी मरेगी, चक्कर चढ़िया आया पसीना गरम की मारी मरगी, मेरे मुंह पे ते पल्ला मत ठावे मैं शर्म की मारी मरगी, मेरे मुंह पे ते पल्ला मत ठावे मैं शर्म की मारी मरगी, हाथ पकड़ के ताहत तेरे घर, हाथ पकड़ के ताहत तेरे घर आवण जोगी को न्या, करम के दाग मेरे कुछ करनी कुछ कर्म गति से कुछ पूरब ले भाग मेरे, मैं तेरे काम की को न्या रह री हंस के बालम त्याग मेरे, मिलावण जोगी को न्या, के बोलू भर तारी तेरे तपत लावण जोगी को न्या, सब तरिया ते झूठी आंख मिलावण जोगी को न्या, सब तरिया ते झूठी आंख मिलावण जोगी को न्या। बदनामी का तीर आज मेरे परली पार उतर गया, दरबारा में सरे आम मेरा ढक्का ढोल उघड़ गया, बोलन जोगी ना रहरी सो मटके
पानी